गाइस, आज फिर काम पे हूँ। देखो कितना हार्ड होता है ये सब। रोज सुपरवाइजर बस चिल्लाता ही रहता है, 1 मिनट चैन नहीं। देखो ये वेट, सब कुछ मैं ही करता हूं, इतना मुश्किल काम। पैसे बस इतनी मेहनत के बाद भी ये बहुत कम है यार। रोज का स्ट्रेस बढ़ रहा है, काम ज्यादा पैसा कम, गुस्सा आ ही जाता है। दोस्तों, मेहनत की कदर होनी चाहिए। बताओ क्या ये फेयर काम है? इतना मेहनत करता हूं, एक लाइक और सब्सक्राइब तो बनता है दोस्त।